दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा 4 ऐसे नियम जिसे अगर आप अपनी दिनचर्या में फॉलो करोगे तो आप कभी भी बीमार नहीं पड़ोगे। इससे आपका वात, पित्त, कफ तीनों बैलेंस में रहेगा, इम्बैलेंस नहीं होगा। पहला नियम, आपको क्या करना है, आप जब सुबह उठे खाली पेट सबसे पहले पानी पिए। दूसरा नियम, आप जब भी पानी पिए पानी को घूंट भर भर के पिए, आराम आराम से पानी पिए। तीसरा नियम, आप पानी कभी भी ठंडा ना पिए, नॉर्मल पानी पिए। चौथा नियम, आप जब भी खाना खाएं, खाना खाने के कम से कम 1 घंटे बाद पानी पिए। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी और आपको ऐसी वीडियो और देखनी है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। नमस्कार, धन्यवाद।